काफ़ी स्नो पड़ रही है। सो अस्सलाम वालेकुम दोबारा से गाइज़। अगले दिन मैं काम पे आया, मौसम अच्छा था, थोड़ी सी थकावट थी फ्रॉम द बास्केटबॉल गेम, काफ़ी मज़ा आया। मेरी फ़र्स्ट बास्केटबॉल गेम इन कनाडा एंड एक्चुअली ओवरऑल एनीवेयर बहुत ही मज़ा आया, बहुत अच्छी सीट थी, इंजॉय किया। बट जब सुबह आए तो मौसम काफ़ी अच्छा था, स्टॉर्म की थी वार्निंग, बट इतनी नहीं थी कि काफ़ी सारे हो जाए। तो हम आपको दिखाते हैं, मैं दिखाता हूँ आपको कैसी स्नो पड़ रही है। अभी थोड़ी देर हुई है पड़ने की, लाइक लुक एट दिस। मैं अभी चेक करने आया था, लाइक ओ माय गॉड, इट्स लाइक टू मच स्नो एंड इस गाड़ी मेरी कवर हो चुकी है। दिस इज़ लाइक 15-20 मिनट्स और ये काफ़ी स्नो पड़ रही है। सो इस काम वाले ऑल अभी सब कुछ चले गए हैं। हम देखिए दरख्त कितने प्यारे लग रहे हैं, इट्स ब्यूटीफुल। बट अभी सोच के थोड़ी देर में इसका फिनिश माय ऑफिस का काम ख़त्म करके दिन मैं भी निकल जाऊँगा। बट सोच रहा हूँ लाइक इट्स काफ़ी स्नो भी है। ओके जी, घर आ गए हम। अभी शवल लेने के लिए जाना पड़ेगा पीछे स्नो साफ करने के लिए, याद ही नहीं रहा सामने रखने के लिए। और देखें जी, गार्डन हमारा स्नो हो गया है। कितनी गार्डन हो गई है, शूज़ हो गए अंदर। साइड से भी साफ करनी पड़ती है। स्नो साफ़ हो गया और देखिए थोड़ा सा सॉल्ट भी डाला है, पर इतनी तेज़ी से पड़ रही थी, दोबारा हो गई है। बिन्स ले के जानी पड़ेंगी अब, आज बिन्स का डे था, बिन्स ले गए हैं। स्नो साफ़ हो गई है। ये क्या हो रहा है आज? थैंक यू सो मच। Why are you smiling? नहीं, मैंने कहा फिर आप डोर नहीं ना कभी खुला के मैं चले आ जाऊँ। क्या बात है, सही है, खुद से ही। सो आज हम लोग जा रहे हैं अपने दोस्तों के साथ गेट टुगेदर करते अरसे के बाद। After a long time. Yeah, after a long time. It is cold. It's cold, it's snow already. ये जो स्नो है ये आई है आउट ऑफ सिलेबस। ये स्नो नहीं थी भी हमारे सिलेबस में। I like driving fast, so you can do this. यार बेबी, स्नो भी नहीं साफ हुई हुई यू के लगते, आराम से चलाओ। दिस इज स्नो, ऐसे आ रही है जैसे लाइनें लगी हुई हैं। हम लोगों ने जाना है The D spot. यहाँ पे। अगर आपने गाड़ी अपनी पार्क किसी और गाड़ी के साथ कर दिया तो आप आराम से निकलेंगे कि उसके साथ लगे ना, वरना बहुत फाइन भी लग सकता है, फंडे भी हो सकते हैं। What the Baruch is promising him, you know? I have evidence. I have some. He learned a lesson in life. He also promised something else. And he also invited him tonight. He also
सो डिस पार्ट भी हम लोग इसलिए आते हैं क्योंकि इसका मेन्यू इतना सिंपल, और आप जब भी गेट टुगेदर सिंपल सी करनी हो तो आ जाए। इसका मेन्यू एक तो हलाल भी है, और दूसरा यह है कि ये एजेक्स वाले में हम लोग गए थे। हमारे घर के पास भी मार्कम में भी है और एजेक्स में भी, लेकिन हम लोग एजेक्स में गए थे। ये हमने जी मंगवाया था वाइट चॉकलेट कुकी विद आइसक्रीम। ये ठीक ठाक थी, लाइक थोड़ी सी हैवी मुझे तो फील हो रही थी। लाइक मैं तो बस 3-4 बाइट ही ले सकी हूँ, इतनी लाइक मुझे हैवी लगी। लेकिन अगर आप थोड़ा सा कभी ट्राई करना हो, डिफरेंट खाना हो, तो अच्छा ऑप्शन है। Oh my god! Now it's Chachi's best friend. Where are you going now? So अभी क्या प्लान है? अभी प्लान है हम फरू जा रहे हैं अपने किसी दोस्त के घर। देख रह गया पार्ट पीस नहीं आया था, मुझे पीस को मिलने ये जा चारों दोस्त जाएंगे। अब चारों नहीं, तीनों, एक नहीं जाएगा, ठीक है? तो मजा आ गया यार, मजा आ गई आज। ओ माय गॉड, अरहम वाज द बेस्ट टुडे। आज तो वो चाचू से ऐसे कर रहा था कि जैसे चाचू का बेस्ट फ्रेंड है। माय फोन रिंगिंग। तो हम लोग, मैं आ गई हूँ अपनी दोस्त के घर इधर। ये मुझे ड्रॉप करेंगे इधर, मैं अपने दोस्त के घर बैठूंगी और ये फिर वापस मुझे लेंगे। अल्लाह हाफिज़। What's up? मुझे वीडियो को याद ही नहीं रहा, मैंने कुछ भी नहीं बनाया। हमने भी कुछ नहीं किया, आपकी बनाई है और आपकी बना रही हूँ वापस से। ये लोग जा रहे हैं। अभी हम लोग जी घर जाने लगे हैं। ये देखें, ये स्नो अभी थोड़ी थोड़ी पड़ी हुई है, लेकिन इनकी सड़कों से तो साफ़ कर दी गई है, हमारी सड़कों पे अभी तक पड़ी हुई है। तो आपने क्या करना है, आपको पता है, आपने लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब प्लीज़ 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 ज़रूर कर दें। हमें अपनी दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।